गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय अदर गेम प्ले वीडियो। आज हम खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। रोज हमेशा की तरह मुझे माइनक्राफ्ट खेलते हैं। तो अभी मेरा गेम क्रैश हो गई थी, इसलिए मैंने वीडियो बंद कर दी। मेरी वीडियो हो गया। क्या हुआ? क्या हुआ? हेल्थ चाहिए? अच्छा, इसके कांटे होते हैं ना। भूख नहीं लगी यार। कांटे नहीं काटे, मैं बच्चा हूँ अभी। ओह माय गॉड, इतना बड़ा पेड़ कौन उगाता है बे? माइनक्राफ्ट वाले उगाते हैं। कौन? और मैंने एक वीडियो खोली थी, इतने में मेरी वीडियो क्रैश हो गई। तो अब मैं भी वुडन तोड़ रहा हूँ। माइनक्राफ्ट का भी खेलना नहीं आता था। और माइनक्राफ्ट की पूरी की पूरी हर चीज़ खेलनी आती है मुझे। कुछ बना दो मुझे, जो कहोगे वो बना दूंगा। ये वाला तो ऊपर जाएगा रे बाबा। क्या कह रहे हैं रे भाई? स्पोर्ट बना के ना इनकी पूरे इनकी स्पोर्ट बना के सबसे पहले बेड तैयार करना है मुझे। आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। ओके 40। अब एक क्राफ्टिंग टेबल आजा बस। कुछ नीचे स्टिक बना लेते हैं 2, ठीक है। सो गाइस, अपने अभी मिलते हैं थोड़ी सी वूल इकट्ठी करने के बाद। सो गाइस, मैंने बहुत सारी हड्डियाँ ले ली हैं। और एक कुत्ता दिखा था मुझे, अभी कुत्ता दिखा था। कुत्ता किधर? अभी कुत्ते मिल जाए मुझे बचा लेगा तू। तो कुत्ते अच्छे होते हैं रे बाबा। हाँ, मिलता नहीं भी होता ना। कुत्ता मिल देना। माइनक्राफ्ट वालों की जय। फिर तारू मैं माइनक्राफ्ट वालों की जय हो जाए। कुत्ता मिल जाए बस, वो ही तो नहीं मिलता। उसकी भौंकने की आवाज तो आ रही थी मुझे। बोन हड्डी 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 चाहिए ओ कुत्ते। देखो आपने कुत्ते की आवाज आई थी। कहाँ गया कुत्ते? मिल जाना। बॉक्स को दिख जाता है। कुत्ते कुत्ता दिखा था कितनी मुश्किल से रैबिट है, और नहीं तो क्या दिखाता है इतनी मुश्किल से। और भाग गया तो मेरी क्या इज्जत रही। गंदी बेइज्जती करता है कुत्ता, बहुत गंदा होता है। कुत्ते पालूंगा नहीं अगर नहीं रात को बचा ले। आजा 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 कुत्ते आजा मेरे पास आ। इधर आई एम हियर, प्लीज कम। ओए अबे खड़ा हो जा।
प्लीज कम। भूख लगी है बाबू को, कुत्ते टेम करता हूँ। आजा, मैं मारूं उसके। आजा, मैं जा रहा हूँ, आना तो आजा। हाँ गया लौंडा। किसके बाप मेरे जमीन में को जो मार सके। कुत्ता है मेरे पास, कुतिया कुत्ता मारे मेरे को किसी की मजाल। आजा बे, किसी को जो दिखे उसको मार। स्केलेटन को सबसे पहले मारना। कुत्ता मिल गया आज तो जोगिंदर कुत्ता। अमर ये अमर ना, आजा आजा आजा। Please come here. Okay, please come here. मार क्या गुंडा बने गिला अपने साथ जिंदगी भर मार। तेरे को तो खास स्केलेटन ढूंढ रहे हैं। कुत्ता होता है सबसे खतरनाक बाबा। ये कुत्ते को नष्ट कर देगा। ओके यार 10% है, कोई बात नहीं। मेरे कुत्ते डॉग्स मेरा कुत्ता मर गया। कुत्ते का बदला लेगा मैं। गाइस इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय। यू आई होप कि आप लोगों की वीडियो पसंद आएगी। मेरा कुत्ता मर गया, मेरे को रोना आ रहा है क्योंकि मेरे को कुत्ते से बहुत प्यार था, क्योंकि मेरी जान पड़ेगा। तो आप गाइस अपने चलते हैं, बाय बाय टाटा। आई होप कि आप लोग सेफ हैं और अच्छे हैं, और इस वीडियो को लाइक है मैं 100 लाइक्स। बाय बाय गाइस टाटा।